ये गोदरेज का 1.5 टन स्प्लिट एसी है। इसमें वाटर ड्रॉपिंग का शिकायत आया। हमने देखा, पीछे कोई भी इंस्टॉलेशन जो किया है, पीछे जो छेद किया वो बंद नहीं किया, बाकी पाइप पूरा खुला है, पाइप से पानी टपक रहा है, बाकी ड्रेन के है। तो ये पाइप से जो पानी ड्रॉपिंग हो रहा मॉइस्चर, वो सारा मॉइस्चर इंडोर से टपक रहा था। इंडोर पूरा क्लीन है, इंडोर में कोई गंदगी नहीं था। अब ये सारे पाइप को हम इंसुलेट कर देंगे और रैपिंग टेप से रैप कर देंगे कि मॉइस्चर ना बने और इंडोर तक ना पहुँचे।